नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का चीरपरचत दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ ग्यान पूर और जरूरी बाते लेकर के जो हमारी लाइफ के लिए बेहदलावकारी सावित होती हैं दोस्तों जी हाँ दोस्तों लोकी का रस पीने के 5 फायदे आपको हैरान कर देंगे दोस्तों ये सुबह उठकर चाय या कौफी पीने से कहीं बहतर है कि आप लोकी का रस पीए हलंकि इसके फीकी स्वाद को लेकर आप शिकायत जरूर कर सकते हैं लेकिन इसके फायदे जानने के बाद आप इसका विरोध नहीं कर पाएंगे दोस्तों आम तोर पर सुबह उठकर हम सभी कोफी या चाई पीना ही पसंद करते हैं सालों से हम ऐसा करते आ रहे हैं दोस्तों लेकिन क्या आपने कभी इस बात को एक हिल्दी आदत से बदलने की बात सुची है सुबह उठकर आप कोफी या चाई की जगा लोकी का चूस लीजिए दोस्तों इनर्जी के लिए जहां दोस्तों अगर आप सुबह उठकर वर्काउट करते हैं तो लोकी का रस पीना आपके लिए बहुत फायदे मंद रहेगा लोकी के रस में मौजूद नीचुरल शुगर न सिर्फ गलाइकोजीन अस्तर को बनाई रखने में मददगार है बलकि ये कार्बोहाइट्रेट की कमी को भी पूरा करता है ये मांसपेश्यों की शमता भी बढ़ाता है यूरीन इनफेक्शन में फायदे मंद जिहां दोस्तों अगर आपको यूरीन डिश्चार्ज करने के दोरान जलन या दर्द महसूस होती है तो आपके लिए लोकी का रस पीना बहुत ही फायदे मंद रहेगा यूरीन इनफेक्शन में अगर आपको यूरीन डिश्चार्ज करने के दोरान जलन या दर्द महसूस की शिकायत है तो के लिए लोकी का रस पीना बहुत हैं फायदेमंद रहेगा यूरीन में एसीड की मात्रा बढ़ जाने पर जलन और दर्द की प्राब्लम होने लगती है लोकी का रस इस अमलियता को कम करता है जिससे जलन और दर्द में आराम मिलता है शरीर के अंदुरूनी गंदगी को साफ क करने के लिए खालीपिट एक गिलास लोकी का रस पीने से ताजगी और एनरजी मिलती है लोकी के रस में 98 फ्र पानी और एंटी आकसिदेंट होते हैं जो शरीर के टौक्सिंद बाहर निकाल देते हैं इसे पीने से शरीर को ठंढक मिलते है और अंदुरूनी गंदगी भी साफ होती है दोस्तों वजन घाटाने में मददगार लोकी के रस में कैलोरी और फैट ना के बराबर होता है ऐसे में अगर आप वजन घाटाने की बात सोच रहे हैं तो आपके लिए लोकी का रस पीना बहुत फायदे मन रहेगा इसमें मौजूद फाइबर भूक को भी कं अगर आपको कब जिकी शिकायत रहती है तो रूज सुबह लोकी का रस पीना आपके लिए फायदे मन रहेगा इसमें मौजूद हाई फाइबर पाचन तंत्र को दुरूस्त रखते हैं दोस्तों तो इस प्रकार से देखा आपने कि लोकी का रस पीने से हमें क्या-क्या झाल